नमस्कार, मैं सरिता सोनी और आप देख रहे हैं बीकेटी न्यूज 24। आज की कुछ खास खबरों को जानने के लिए आइए चलते हैं खबरों की ओर। 9 दिन तक चले महानवरात्रि पर्व के उपरांत दशहरे पर माता रानी की विसर्जन यात्रा के साथ महानगर में हर क्षेत्र में भंडारे का आयोजन हुआ। इसी क्रम में वार्ड क्रमांक 45 मोहल्ला तलैया में क्षेत्रीय पार्षद अर्चना पंकज राय के द्वारा आशु माई मंदिर पर कन्या पूजन एवं भंडारे का कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में पहुंचे भारतीय जनता पार्टी के महानगर जिलाध्यक्ष हेमंत परिहार, पूर्व जिलाध्यक्ष मुकेश मिश्रा, भाजपा नेता मोहित पोरवाल एवं पार्षद अर्चना राय एवं उनके पति पंकज राय के द्वारा माता रूपी कन्याओं के पैर धोए गए, उन्हें तिलक किया गया और चुन्नी उठाकर उनका पूजन किया। इसके साथ ही विशाल भंडारे का आयोजन किया गया, जिसमें सैकड़ों की तादाद में भक्तों ने प्रसाद ग्रहण किया और माता रानी का आशीर्वाद लिया। इस दौरान पंकज राय ने बताया कि पूर्वजों के समय से यह परंपरा चली आ रही है, हर वर्ष यह कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। इस दौरान विनोद राय, जितेंद्र राय, लाल राय, सुमित, बबलू राय, रज्जू झा, दीपू उर्फ प्रदीप, संदीप साहू, नवीन शिवहरे, राजू साहू, संजय सतीश, विजय साहू, निहाल, अखिलेश, अंकित राय, लकी राय, श्याम, सोनू, छोटू आदि मौजूद रहे। आइए देखते हैं सरिता सोनी की रिपोर्ट। आयोजन जो हुआ क्या नाम है आपका? मैं हेमंत परिहार, भारतीय जनता पार्टी का जिलाध्यक्ष हूँ। आज क्या कार्यक्रम आयोजित हुआ है? आज हमारे क्षेत्र के यहाँ के पार्षद अर्चना पंकज राय जी के द्वारा आज कन्या पूजन और भंडारे का आयोजन किया गया, जिसमें हम सब लोग शामिल हुए। पिछले 9 दिनों से हम लोग माता की आराधना पूजा कर रहे थे। आज दशहरे का शुभ दिन है। आप सबके माध्यम से झांसी नगर के सभी नगरवासियों को मैं दशहरे की बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। भैया किस तरह का कन्या पूजन किया गया है? आज आपको पता है नवरात्रि का पावन पर्व चल रहा था। 9 दिन हम सभी लोगों ने देवी की आराधना की, उनकी पूजा अर्चना की। कल सब जगह यज्ञ पूजन होने के बाद आज हम लोगों ने यहाँ वार्ड नंबर 45 में हमारे पार्षद हैं अर्चना पंकज राय, उनके वार्ड में हम लोगों ने आकर, जिलाध्यक्ष जी हैं हेमंत परिहार जी, कन्याओं का पूजन किया, कन्याओं का भंडारा किया। और आज इस दशहरे के पावन पर्व पर झांसी नगर के सभी लोगों को बधाई देना चाहता हूं, शुभकामनाएं। जी किस तरह के आयोजन हुए हैं? आज माता रानी का विशाल भंडारा कराया, कन्या पूजन कराई, कन्याओं को पैर धुलवाए, तिलक किया, चुनरी उड़ाई और सबको बिठाल के प्रसाद वितरण कराया कन्याओं को। ये भंडारा कब से आप कराते आ रहे हैं? ये भंडारा तो हमारे बहुत समय से मतलब पुरखे भी करते चले आ रहे हैं। ये मतलब लगभग हो गया, काफी समय हो गया। कौन सा मंदिर है जिस पर ये भंडारा? ये हमारा आशु माई का मंदिर है। हर वर्ष यहाँ हम लोग भंडारा कराते हैं। चैत की नौ दुर्गा में अलग होता है और दशहरा वाले दिन में अलग होता है।